रात पर तो नहीं वो पीली रोशनी पैदी सब देखी बरसात में था मजा आता ये है कि आदमी से रेत होवे बर्फ लगी जाती कमरे बैठे तो बाहर बर्फ लगी नहीं होती यहाँ तेरे को कमरे जो खाली हो पी जाती आ रहे हो रात सहने से बर्फ लगी नहीं होती है आप देख रहे हैं बेचारे एक दिहाड़ी से आने का हिसाब किताब लागो ना फिर तकलीफ होती है किराए ज़्यादा होगा जिन्हें कोई पैसा वो आता नहीं है 2 दिन हो रहे हो सही जानी को लगे कोई भी नहीं ना चैनल का नाम बता छोड़े है ना ये ज़रा पॉइंट पैसे अगले 2 दिन पे ही करते तो सारी कसम कर रोड साफ कर हाँ सैडल नहीं कर रखता सैडल तो वही है गपशप ही रहेगी यहाँ की रेस्क्यू रहेगी कर देंगे मतलब अगर बसे तो कुछ लोग